ऑल ओके कंपनी की तरफ से न्यू आर्टिकल लॉन्च हुआ है। कैंडी वन नाम दिया गया है। इस आर्टिकल में मल्टीपल कलर अवेलेबल है। जैसे आप देख सकते हैं काफ़ी ब्यूटीफुल कलर है। इस आर्टिकल के मटेरियल की बात करी जाए तो मटेरियल इसमें इनर सोल का यूज़ किया गया है। सैंडल में काफ़ी खूबसूरत कलर दिया गया है। प्रिंटिंग काफ़ी अच्छी कर रखी है। फिनिशिंग आप देख सकते हैं। ट्यूब सोल दिया गया है ऑल ओके ब्रांडिंग के साथ। प्योर ईवा से बना हुआ आर्टिकल है। काफ़ी सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल है। बैक साइड में इसके ट्रांसपेरेंट स्टैंड दिए गए हैं। स्ट्रॉन्ग वेलक्रो दिया गया है। इसकी पैकेजिंग बॉक्स में रहने वाली है। बॉक्स आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कलर के साथ ओलो के ब्रांडिंग में है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है। लेमिनेशन है।